जादू है इसका सब पर, हर शख्स है बुरा, हर दिल पे राज इसका, उर्दू है इसका नाम, उर्दू है इसका नाम। उर्दू, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isiliye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Urdu hai iska naam.com par mulahiza farmaye janab विका जलाल आबादी की गजल. वो जिन्हें वफाओं से वास्ते नहीं होते, वो जिन्हें वफाओं से वास्ते नहीं होते, उनकी जिंदगानी में हादसे नहीं होते. वो जिन्हें वफाओं से वास्ते नहीं होते, उनकी जिंदगानी में हादसे नहीं होते. सोच कर बढ़ाते हैं जो कदम को राहों में, सोच कर बढ़ाते हैं जो कदम को राहों में, दरमियान में उनके फासले नहीं होते, दरमियान में उनके फासले नहीं होते. तन्हा तन्हा जाना है सबको दारे फानी से, तन्हा तन्हा जाना है सबको दारे फानी से. साथ में मुसाफिर के काफिले नहीं होते, साथ में मुसाफिर के काफिले नहीं होते. कुछ तो अपने अंदर भी खामियां रही होंगी, कुछ तो अपने अंदर भी खामियां रही होंगी. यूं बुलंद गैरों के हौसले नहीं होते, कुछ तो अपने अंदर भी खामियां रही होंगी. यूं बुलंद गैरों के हौसले नहीं होते. डूब कर गुजरना है आग के समंदर से, डूब कर गुजरना है आग के समंदर से. मंजिले मोहब्बत के रास्ते नहीं होते, मंजिले मोहब्बत के रास्ते नहीं होते. होगी कोई मजबूरी उनके सामने वरना, होगी कोई मजबूरी उनके सामने वरना. वो जुदा मेरे दिल को तोड़ के नहीं होते, होगी कोई मजबूरी उनके सामने वरना. वो जुदा मेरे दिल को तोड़ के नहीं होते. ये नियाजमंदी है देखिए विका अपनी, ये नियाजमंदी है देखिए विका अपनी. रूबरू कभी उनके हम खड़े नहीं होते, वो जिन्हें वफाओं से वास्ते नहीं होते, उनकी जिंदगानी में हादसे नहीं होते. ये गजल थी जनाब विका जलालाबादी की. उर्दू है इसका नाम .com पर फरोगे उर्दू और फरोगे उर्दू शायरी के लिए हमारी काविशों में शिरकत फरमाने के लिए आपका शुक्रिया. Please feel free to forward this ghazal to anybody who you think needs a daily dose of beauty. Copyright owned by the Shire. Har roz ek ghazal se isko kare salaam. Khushbu hai ye adab ki, Urdu hai iska naam.